ये देखिए, ये छोटे बच्चों, ये देखिए जेसीपी। आप देख सकते हैं वीडियो में कितना प्यारा प्यारा जेसीपी है। ये देखिए ऑटो रिक्शा, ये देखिए, और इधर ट्रैक्टर खड़ा है, आप देख सकते हैं। और इधर ये खड़ा है ट्रैक्टर, और दूसरा इधर कार खड़ी है, और इधर पियानो बजाने वाला है। ये देखिए वीडियो में देख सकते हैं जेसीपी। और ये देखिए गाड़ी, ये देखिए। तो इस तरह, तो ये देखिए जेसीपी कैसे चलता है। देखिए इसको ए टक्कर मार रहा है। तो वीडियो में देख सकते हैं इधर ट्रैक्टर और जेसीपी की, ये देखिए कैसे चलती है कार। ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी टक्कर कर रहा है। तो वीडियो में बने रहिए। ये देखिए सब गाड़ी आपको मिलेगी बच्चों, वीडियो देखते रहना, प्यारा प्यारा वीडियो।